बोलेंगे 3 टाइम गंगे मैया की थैंक यू। गंगा का पानी है, यही तो गंगा है। अच्छा नहा भी लिया हमने जान सारे पाप धुल गए आपके। पाप भूल गए। हम आप बैठ जा रहे हैं, रैपिड में जा रहे हैं अब हम। कौन सा रैपिड? यार आपका रैपिड नेम इज रोलर कोस्टर। रोलर कोस्टर भाई अब शाम को क्यों नहीं करते? तो क्या दिखता नहीं होगा ना रात को दिखता नहीं है ना फिर। ओके प्लीज गो फॉरवर्ड टीम। ओके स्टॉप स्टॉप। जब मैं बोलूंगा फास्ट फॉरवर्ड तो फास्ट चलाना है, ठीक है? ओके प्लीज गो फॉरवर्ड टीम। एक साथ गो फास्ट। go. Okay, stop. बार कैसा लगा आप लोगों को? लाउडली बोलेंगे गंगे मैया की थैंक यू। इम्पॉसिबल है बॉस। कैसे? अच्छा कैमरा। मैं सोच रहा था आप बोले लेकिन आपको उधर लेके चलते। अच्छा लगा, मेरा सही बात है, थोड़ा तसल्ली हुई थोड़ा ना। डर बैठा हुआ था ना। ये हम पानी में क्यों कुदाते, इसलिए कुदाते ताकि अचानक कोई रैपिड में गिर जाए तो फर्स्ट टाइम डोंट पैनिक ना हो। नहीं गिरोगे